बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। विद मोनी के साथ मैं हूँ मोनी अरशद। अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासिर हो। सिर्फ 15 से 20 मिनट में बनाएं बहुत ही मज़ेदार टेस्टी चिकन कढ़ाई रेसिपी। सबसे पहले एक बर्तन लिया, उसको चूल्हे पर रखा, उसमें 3 पाव चिकन शामिल किया, 3 मीडियम साइज के प्याज लिए स्लाइस किए शामिल किए, 2 टमाटर लिए काटे और शामिल कर दिए, साथ ही 7 से 8 कलियां लहसुन की शामिल की, 1.5 टीस्पून नमक, 1.5 टीस्पून रेड चिली पाउडर, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर शामिल करेंगे। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का कलर होता है, तेज़ नहीं होती। हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर शामिल करेंगे, 1.5 टीस्पून धनिया पाउडर का शामिल करेंगे, 3 से 4 दालचीनी के छोटे टुकड़े, 5 से 6 लौंग, 1 बड़ी इलायची और 2 छोटी इलायचियाँ शामिल करेंगे। छोटी इलायचियाँ शामिल करने के बाद मैं साथ ही इसमें 1 गिलास पानी का शामिल करूँगी, मिक्स करूँगी और छोड़ दूँगी पकने के लिए तकरीबन 10 मिनट के लिए। इस स्टेज में मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। मीडियम टू लो फ्लेम में चिकन को पकाएंगे 10 मिनट के लिए। 10 मिनट गुजर चुके हैं और ये देखिए काफ़ी हद तक पानी खुश्क हो चुका है, लेकिन अभी भी थोड़ा सा पानी मौजूद है। इस स्टेज पर हमने चिकन और तमाम खड़े मसालों को निकाल लेना है। प्याज, लहसुन और टमाटर को अच्छे तरीके से ग्राइंड कर लेना है और इसकी एक स्मूथ सी ग्रेवी रेडी कर लेनी है। बहुत ही झटपट और बहुत आसानी से रेसिपी रेडी हो जाती है। बहुत ही स्मूथ और सिल्की ग्रेवी रेडी हो चुकी है। उसको अगेन बर्तन में शामिल करेंगे, साथ ही चिकन और तमाम खड़े मसाले भी शामिल करेंगे और 1 कप या प्याली के राउंड पर ऑयल शामिल कर देंगे। इस स्टेज पे हमने 1.5 से 2 इंच की फ्लेम पे मुसलसल चम्मच चलाते हुए इनकी 10 मिनट के लिए अच्छे तरीके से भुनाई करनी है। क्योंकि मसाला ग्राइंड किया हुआ है, अगर हम आंच तेज़ करेंगे तो वो उछलेगा, उछल के बाहर आएगा और इसके छींटे उड़ेंगे। भुनाई के दौरान 1 टीस्पून ज़ीरा शामिल करेंगे, उसको भी भुनेंगे मसाले के साथ। चिकन यहाँ पे गल चुका है मसाले की अच्छे तरीके। ये देखिए माशाल्लाह से भुनाई हो चुकी है और ये देखिए माशाल्लाह कितनी स्मूथ सिल्की ग्रेवी रेडी हुई है, बिल्कुल इस तरह जैसा कि दही का सालन होता है। अगर आपके पास क्रीम है या मलाई है या फिर दही है, कोई सी एक चीज़ शामिल करें। मेरे पास घर में दूध की फ्रेश मलाई मौजूद थी, मैंने 2 टेबलस्पून भर के इसमें शामिल किए और अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया। 2 से 3 मिनट के लिए इसको भी लो फ्लेम पे पकाएंगे ताकि मलाई का मसाले में बहुत अच्छा सा अरोमा आ जाए। जूनियर कटी में अदरक और हरी मिर्च गार्निश करेंगे, धनिया डालेंगे, मिक्स करेंगे और फिर 5 मिनट के लिए दम पे लगा देंगे ताकि ऑयल अच्छे तरीके से ऊपर आ जाए। है ना बहुत ही आसान, टेस्टी और मज़ेदार रेसिपी। मेरे कहने पे गर्मी के शदीद मौसम में झटपट रेसिपी ज़रूर बनाइएगा, ट्राई कीजिएगा। हार्डली आधा घंटा भी लगेगा इस रेसिपी को बनाने में। आने में तो ये देखते ही देखते चट हो जाएगी इंशाल्लाह। इस मज़े से रेसिपी बनाएं, इंजॉय करें, मुझे अपने फीडबैक से आगाह करें। मुझे और मेरे वालिदैन को दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।